वालेकुम। जैसे कि जानते हैं मैं आपका दोस्त बशीर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2018 मॉडल प्राइडर 200 होंडा प्राइडर है। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू है, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन पे हल्का सा पुश कर दें, जो कि तमाम आने वाली वीडियो आप सब भाइयों तक आ सके। और जिस भाई को मेरी वीडियो अच्छी लगे और कोई बाइक चाहिए हो, वो मुझसे रब्ता कर सकता है, मैसेज वगैरह कर जॉब का भी पूछ सकता है। मैं आज आपको रेट बताऊँगा 2018 मॉडल प्रेडर। वालेकुम। जैसे कि मैं बता रहा था कि आज मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2018 मॉडल प्रेडर। ये देखें जी, ये 2018 मॉडल प्रेडर है, टोटल ही जेन्युइन है और ये कुछ किलोमीटर चला हुआ है। ये मुगलपुरा मार्केट में खड़ा है एक शॉप पे। जिस भाई को ये वीडियो अच्छी लगे और प्रेडर लेना चाहे वो रब्ता कर सकता है, कमेंट्स वगैरह में मैसेज कर सकता है। ये देखें, टैंक के टपे बिल्कुल लश हैं, बहुत ही अच्छा मॉडल है ये देखें, जेन्युइन चला हुआ है, 14,000 किलोमीटर जेन्युइन चला हुआ है। और ये देखें फ्रंट से बहुत ही अच्छी नीट एंड क्लीन है, बिल्कुल साफ राइडर है। ये देखिए टोटली न्यू है, कोई काम शाम नहीं है इस राइडर का होने वाला। ये देखें फ्रंट से इसकी लाइट वगैरह, नेक्स्ट मॉडल है। जिस भाई को चाहिए है वो रब्ता कर सकता है और कमेंट्स में नंबर भी दे सकता है। ये देखें इंजन